हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एग्ज़ाम क्विज़र में। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल साइट पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया। जो जूनियर असिस्टेंट 2019 की वैकेंसी थी उसकी टाइपिंग टेस्ट के संबंध में। तो कब इसका टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा ये यहाँ पर बताया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, ये जो नोटिफिकेशन है वो 29 मई 2021 को जारी किया गया। अब देखते हैं पूरा नोटिफिकेशन क्या है। आयोग के विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 के लिखित परीक्षा में अहर पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके टंकण ज्ञान के परीक्षण हेतु टंकण दक्षता परीक्षा दिनांक 23/6/2021 से कराया जाना निर्धारित किया गया। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र व प्रवेश पत्र के संबंध में यथासमय आयोग की वेबसाइट के माध्यम से सूचित किया जाएगा। तो दोस्तों, बहुत ही अच्छी ये न्यूज़ थी कि जो 2019 की भर्ती थी जूनियर असिस्टेंट की, और इसका आपका एग्ज़ाम कराया गया था 4 जनवरी 2020 को। ठीक है, तो उसका लिखित परीक्षा का रिजल्ट वो आ चुका था, लेकिन टाइपिंग टेस्ट की डेट अभी तक नहीं आई थी। तो अब जो है टाइपिंग टेस्ट की डेट यहाँ पर बता दी गई है। कब है? 23 जून 2021 से टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा। और दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के संबंध में आपकी अगर कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। और पहले भी हमने टाइपिंग टेस्ट के संबंध में कई वीडियो इस चैनल पर अपलोड किए हैं, तो आप प्ले लिस्ट में जाकर के वो वीडियो देखिए। तो टाइपिंग टेस्ट के संबंध में आपकी एक भी जो क्वेरी है वो नहीं रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों, ये नोटिफिकेशन अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे डाउनलोड कर सकते हैं, और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।